तो ये आवाज वहां पे दब न जाए। अब क्या करना है, ये आवाज वहां पे दब न जाए, ये आवाज विधानसभा के अंदर गूंजती रहनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। और जब तक हमारी मांगे नहीं मानी जाएगी तब तक ये आवाज बंद नहीं होगी। भारत माता की जय। आगे का वृत्तांत भारत माता की जय। आपके बीच में हमारे राजेंद्र जी भाई साहब हमारे कार्यकर्ता है, उनसे आप बात कर लीजिए, वो भी हमारे साथ में थे। और अभी लेटर लेकर यहाँ आ रहे हैं 4:30 बजे। उसके बाद में हम इस आंदोलन की समाप्ति की घोषणा करेंगे और आगे की तैयारी करेंगे। ललित जी ने ये कहा है कि सबका हो रहा है, साथ में आपका भी हो जाएगा। बिल्कुल। बात क्या हो सकती है? राजस्थान विद्युत ठेका कर्मचारी जिंदाबाद जिंदाबाद। राजस्थान विद्युत ठेका कर्मचारी जिंदाबाद जिंदाबाद। साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि शोषण तो हो रहा है, इसको हम तो मान रहे हैं और सभी प्लेसमेंट एजेंसियों को खत्म करके उनको इस तरह की जो काम तो कर रहे हैं इसमें आप भी हो जाएगा। उन्होंने हमें दिया है और अभी लिखित में एक पत्र आने वाला है, वो भी आपके सामने आ जाएगा। प्रतिपक्ष गुलाब जी को लेके आए, उन्होंने भी कहा है कि मैं आपका प्रश्न मैं उठाऊंगा। तो यानी कि पक्ष और विपक्ष दोनों हमारे साथ में है। दिनेश जी भाई साहब जो कि हरियाणा से आए हैं, उनकी गाड़ी भी है और मैं इनसे निवेदन करूंगा तो सब जगह जाए, हरियाणा जाएंगे। हम मांगते नहीं किसी से भीख मांगते, हम हमारा हक मांगते नहीं किसी से भीख मांगते। भारत माता की जय। राजस्थान विद्युत ठेका कर्मचारी जिंदाबाद जिंदाबाद। राजस्थान विद्युत ठेका कर्मचारी जिंदाबाद जिंदाबाद। अभी ताली अंगड़ाई है। देखो कोई भी आंदोलन है, लड़ाई है, जीत है, हार है, उसका अगर कोई अंश मात्र भी पॉजिटिव परिणाम आता है। अब मेरे हिसाब से तो पार्ट की पड़ल लग रहे थे आप